ठळक घडामोडी पाहण्यासाठी सबस्क्राईब करा आपल्या यू टी व्ही मराठी वृत्तवाहिनीला बेल आयकॉन दाबा आणि पहा आमचे व्हिडिओ सर्वात आधी आपल्या मोबाईल स्क्रीनवर उल्हासनगरच्या क्रिटिकेअर हॉस्पिटल ते पंजाबी कॉलनी रस्ता रुंदीकरणात बाधित दुकानांवर आज महापालिकेने जेसीबीच्या साहाय्याने तोडक कारवाई केली तब्बल पन्नास पेक्षा अधिक दुकाने जमीन करण्यात आले त्यामुळे सदर रस्ता आता चाळीस फूट रुंद होणार आहे या रस्ता रुंदीकरणावरून राष्ट्रवादी काँग्रेसचे कमलेश निकम यांनी तोडक कारवाई ठिकाणी येऊन विरोध दर्शविला आहे यावेळी त्यांनी थेट आमदार कुमार आयलानी आणि माजी नगरसेवक राजेश वधारिया यांच्यावर निशाणा साधत गंभीर आरोप केले आहेत राजेश वधारिया यांना फायदा पोहोचविण्यासाठी गरिबांच्या दुकानांवर कारवाई केली जात असल्याचे निकम यांनी सांगितले यां का जो आज जो तोड़फोड़ कर रहे हैं महानगर पालिका की दादागिरी और आमदार कुमार ऐलानी जो है इस विषय के लेकर बार बार कमिश्नर महोदय से बैठक कर कर जान कर जिस रोड पर ट्रैफिक नहीं है उस रोड को तोड़वाना ये हमारे शहर के लिए दुर्भाग्यपूर्ण है हमारे शहर में सात रोड एम के चल रहे हैं जहाँ पर फिर वो सी ब्लॉक का रोड हो पेंसिल फैक्ट्री का रोड हो ऐसे मुख्य रोड हैं वहाँ पर अभी तक एक इंच भी तोड़ने के लिए वहाँ के स्थानिक नेताओं ने नहीं दिया है इस पर जैसा रोड है वैसा ही रखा है पर जानबूझकर किसी नगर सेवक का यहाँ पर प्लॉट है उस प्लॉट को करोड़ों रुपए का फायदा पहुँचाने के लिए यहाँ का रोड को जो है वो तोड़ने के लिए और गरीबों के जो दुकान है जो महाराष्ट्र की सरकार ने कहा है कि उन्नीस के पहले के जो दुकान है वो सब रेगुलाइज है वापस महाराष्ट्र शासन ने एक निर्णय दिया है कि 2005 के जितने भी दुकानें हैं वो सब रेगुलाइज है मैं ओमिकलानी के माध्यम से यहाँ पर आया हूँ और आमदार कुमार ऐलानी जो है वो इस तरीके की जो पंजाबी कॉलोनी क्रिटिकयर से लेकर पंजाबी कॉलोनी तक का जो चौक है एक बिल्डर और एक नगर सेवक को फ़ायदा पहुंचाने के लिए उसका करोड़ों रुपए का प्लॉट है यहाँ पर वो प्लॉट को करोड़ों रुपए की बिल्डिंग बनाने के लिए और फ्लैट्स बेचने के लिए इसी के कारण गरीबों के ऊपर आज महानगर पालिका का हथौड़ा चल रहा है मैं ओमी कलानी के माध्यम से यहाँ पर पहुँचा और कमिश्नर महोदय से बात कर रहा हूँ कि आपको ये रोकना चाहिए और इस तरीके की जो बातें हैं वो बहुत शर्मनाक बात है कि शहर के आमदार इस तरीके की जो कुमार ऐलानी है वो शहर के लोगों को गुमराह करके जो बाकी के सभी रोडों को छोड़कर यही रोड के ऊपर कार्रवाई करना है उनके एक नगर चौक का बड़ा प्लॉट है और उसके ऊपर करोड़ों को फायदा देने के लिए गरीबों के आश्वानों के ऊपर ये बुलडोजर चला रहा है और सचमुच में शहर का आमदार जो है वो मौत के सौदागर के रूप में शहर में काम कर तो रहा है देखिए सभी लोगों को इसके पहले भी मैंने लेटर दिया था कि कौन महानगर में कंप्लेंट कर रहा है यहाँ के जो स्थानिक नगर सेवक है राजेश भधरिया वो तकरार कर रहे हैं और कुमार ऐलानी जी ने कुछ दिन पहले गवंस जो है एडिशनल कमिश्नर उनसे बैठक करके यहाँ पर तोड़ने का उन्होंने आदेश दिया है उनको पता है कि दो दिन दो महीने के बाद में शहर की जनता उनको हरा देगी इसके कारण वह ऐसे महत्वपूर्ण निर्णय लेकर लोगों के आशियानों के ऊपर हथौड़ा चलाकर और बहुत दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति में हमारा शहर है आज आई में शहर है और उस शहर को निकालने के लिए मैं ओमी कराने के माध्यम से यहाँ पर पहुंचा हूँ और कमिश्नर महोदय से बात आता येथील नागरिकांनी देखील रस्ता रुंदीकरण होत असल्याने आम्ही खुश आहोत कारण रिक्षा लावण्यासाठी पायी चालण्यासाठी जागा नव्हती याचा आम्हाला विरोध नाही संपूर्ण शहराचं रुंदीकरण झालं पाहिजे अस्मत नागरिक व्यक्त करत आहेत भाई साहब मेरा नाम अर्जुन मनसा यादव है मैं सासरी नगर उल्हासनगर तिथ में रहता रा, हूँ ऑटो रिक्षा ड्रायवर हूँ लेकिन जो आज कार्य हुआ है पंजाबी कॉलोनी मैं चाहता हूं कि पूरा उल्लासनगर शहर में होना चाहिए और दूसरी नंबर बात है जो हमारे ऊपर बीतती है ऑटो रिक्शा वालों के ऊपर बीतती है एक तो पहली बात है पहली बात है महानगर पालिका और पुलिस यहाँ का आमदार साहब या महापौर साहब जो हमारे साथ में बस चला के हमारे हमारे हमारी जो, जो दयनीय हालत करके रखे हैं तो इसके बाद ऑटो रिक्शा इसके बाद जो बचा खुचा को है जो जितना कमाएँ सी में भरें ट्रैफिक जाम में भरें तो मैं चाहता हूँ कि यह कार्य जो है उल्लास शहर में पूरा उल्लासनगर शहर में होना चाहिए बहुत एक नंबर क्योंकि हम हमारे पास बचा ही क्या है पहली बात है ऑटो रिक्शे का पहली बात है भगवान जाने आमदार साहब या महापौर साहब या आयुक्त साहब ये मतलब हम मतलब हमारी रोजी रोटी छीनने का कोशिश किए हैं बस चला के इसके बाद जो बचा खुचा है तो कमा के सी में भर रहे हैं हम घर पे कुछ लेके नहीं जा रहे हैं या अब यही कि हमारे सामने ऑप्शन रह गया है या तो उत्तर प्रदेश वापस चले जाए या तो ऑटो रिक्शा चलाना बंद कर दे या तो आत्महत्या कर ले करता हूँ समर्थन करता हूँ क्योंकि मैं ऑटो रिक्शा चलाता हूँ एक नंबर से पाँच नंबर तक चलाता हूँ लेकिन बेल्डन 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 बहुत अच्छा कार्य हुआ है किसी के माध्यम से हुआ है बहुत अच्छा कार्य हुआ है जो हमारे ऊपर बीती है लेकिन एक कार्य बहुत गलत हुआ है मैं गुजारिश करता हूँ आमदार साहब से आयुक्त साहब से और इसके बाद में मैं गुजारिश करता हूँ कि यदि बस की सुविधा बंद कर दी जाए ताकि ऑटो कम कमतो दो पैसा कमा की आपली घर का घर परिवार चला सके रोजी सब ही नगर रचना विभागाने रस्ता रुंदीकरणाची कारवाईबाबत आपल्याला मेजरमेंट्स दिलेल्या होत्या त्या मेजरमेंट्सप्रमाणे आपण रस्ता रुंदीकरणाची कारवाई आज केलेली आहे त्यांना अंदाजे दोन तीन महिन्यापूर्वी आपण नोटिसेस दिलेल्या होत्या अंतिम नोटीसेस परंतु त्यांनी स्वतःहून हो ते काढून घेतलेलं नाही आहे तर आयुक्तांच्या आणि अतिरिक्त आयुक्तांच्या मान्यतेने आणि त्यांच्या आदेशान्वये आज हे रस्ता रुंदीकरणाचं काम पोलीस बंदोबस्तात आपण पूर्ण केलेला आहे नक्की किती गाळ्यांवर केलेली आहे किंवा किती हे केलेली आहे त्याचा आकडा आत्ता माझ्याकडे नाही आहे त्याचा आकडा मी तुम्हाला नंतर देतो पण केलेली कारवाई आहे ती तुम्हाला समोर दिसतो हा चाळीस फूट रस्ता होणार आहे थळक घडामोडी पाहण्यासाठी सबस्क्राईब करा आपल्या यूटीव्ही मराठी वृत्तवाहिनीला बेल आयकॉन दाबा आणि पहा आमचे व्हिडिओ सर्वात आधी आपल्या मोबाईल स्क्रीन